ये मुर्गी का सूप बना हुआ है। आज मुझे काफ़ी फ्लू है, नज़ला है, इसलिए मैंने बनवाया है। और ये देखें आप, काली मिर्च है, ये नमक है। नमक कौन सा है? वो पिंक कलर का नमक है। और ये सूप के अंदर मुर्गी है, काली मिर्च डाली है, लौंग डाली है, और नमक अपने हिसाब से मैं इसमें डालूंगा, काली मिर्च अपने हिसाब से डालूंगा। इसके अलावा इसमें पापड़ी है, वो अलग किस्म की चटनियाँ आती हैं, बराए मेहरबानी वो ना डालें। सूप का कोई फ़ायदा नहीं होगा, वो सिर्फ दिखाने की चीज़ें हैं, उसको फ़ायदा कुछ नहीं पहुंचता। अगर आपको फ्लू है, नज़ला है, इंशाअल्लाह ताला इस कंडीशन में पिए तो बहुत फ़ायदा होगा। अगर तो अंडा डाल सकते हैं।